फिर राजा अपने मन में उसको सुहृद जानकर प्रेम से पुलकमान होकर कोमल और मधुर वाणी से बोले, हे भामिनी, तुम्हारा मन जीता हो गया। नगर में घर घर आनंद मंगल हो रहा है। राम ही देव काल जो बराजू, सजहि सुलोचनी मंगल साजू। दल की उठे सुनी हृदय कुठारू, जनु छुई गयो पाक बस तोरू। नहीं, रामचंद्र को कल मैं युवराज की पदवी दूंगा, तुम भी मंगल साज सजाओ। यह सुनते ही उसका कठोर हृदय धधक उठा, मानो पका हुआ बाल तोड़ छू गया हो। ऐसे ही पीर बेहसित ही गो, चोर नारी जिमि प्रगट नरो। लखहीन भूप कपट चतुराई, कोटि कोटिल मनि गुरु पढ़ाई। ऐसी पीड़ा को भी उसने हंसकर छिपा लिया, जैसे चोर की स्त्री प्रकट करके न रोती। राजा ने उसका वह यह कपट नहीं समझा, क्योंकि वह करोड़ों कुटिलों की गुरु घंटालिनी मंथरा की सिखाई हुई है। यद्यपि नीति निपुण नर नाहु, नारी चरित जल निधि अवगाहु। कपट स्नेहु बड़ाई बहोरी, बोली बेहसी नयन मोह मोरी। राजा यद्यपि नीति में निपुण है, परंतु स्त्रीय चरित्र रूपी समुद्र भी अथाह है। फिर छल से स्नेह बढ़ाकर कैकेयी मुस्कुराकर कटाक्ष फेंक मुँह मटका कर बोली, मांगू मांगू मैं मांगू पे कहेहु प्रिय रामा। कबहु न देहु न लेहु सिया रामा। देन कहेहु वरदान दुई रामा, ते उपावत सन देहु सिया रामा। हे स्वामी, आप मांग मांग तो कहाँ करते हैं, परंतु देते लेते कहीं कभी नहीं। दो वरदान देने को कहे थे, उनके मिलने में भी संदेह है। जाने उमर मुराऊ हंसी कही, तुम्हि कुहाब परम प्रिय अहि। थाति राखी न मांगे हुकाऊ, बिसरि गयो मोहि भोर सुभाऊ। राजा ने हंसकर कहा कि मैंने अब तुम्हारा भेद जाना। तुम्हें तो मान बहुत प्यारा है। जो वरदान धरोहर रखे थे, उनको कभी मांगा नहीं है, और भोल स्वभाव से मुझे स्मरण नहीं रहा है। छूटेहु हम ही दो सुजनि देहु, दुई के चारि मांगी किन लेहु। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाहु वर वचन न जाई। हमको झूठा दोष मत दो, चाहे दो के बदले चार मांग लो। रघुवंशियों की यह सनातन रीति चली आई है कि चाह प्राण भले ही चले जाएं, पर वचन नहीं जाता। नाहि असत्य सम पातक पूंजा, गिरि सम होई के कोटि के गुंजा। सत्य मूल सब सुकृत सुहाई, वेद पुराण विदित मनु गाए। झूठ के बराबर पाप के समूह भी यही होते हैं। करोड़ों घुंघचियाँ क्या पहाड़ के समान हो सकती हैं? सत्य ही सब सुकृतों की जड़ है। यह बात वेद पुराणों में प्रसिद्ध है। मुनियों ने भी ऐसा ही कहा है। तहि पर राम शपथ करियाई, सुकृत सनेहु अवधि रघुराई। बात दृढ़ाई कुमति हंसी बोली, कुमति विहंग कुल है जनु खोली। इतने पर भी राम जी की सौगंध मैंने खाई है, जो मेरे सत्कर्म और स्नेह की सीमा है। इस प्रकार बात पक्की करके दुष्ट वृद्धि के कई हंसकर कहने लगी, मानो कुमति रूपी बाज की टोपी खोल दी हो। भूप मनोरथ सुभग बनु रामा, सुख सुविहंग समझ सिया रामा।
भेलिनी जिमि चाड़न चहती रामा, बचनु भयंकर बाजु सिया रामा। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। महावीर बिन बहु हनुमाना, राम जास जसे आप बखाना। राजा का मनोहर सुंदर वन है, पूर्ववासियों का सुख मनोहर पक्षियों का झुंड है। उस पर कैकई रूपी मालिन भीलिनी अपने बाज रूपी बचन छोड़ना चाहती है। माँ सुनहु प्राण प्रिय भावत जी का, देहु एक बर भरत ही टीका। मांगहु दूसर बर कर जोरी, पुरबहु नाथ मनोरथ मोरी। वह बोली, हे प्राणनाथ सुनिए, मेरा मन चाहा एक वरदान तो यह दो कि भरत को राज तिलक हो। मैं दूसरा वरदान भी हाथ जोड़कर मांगती हूँ। हे नाथ मेरी मनोकामना पूरी करिए। तापस बेस विशेष उदासी, 14 वर्ष राम वनवासी। सुनि मृदु बचन भूप ही सोकु, शशि कर छुअत बिकल जिमि कोकु। तपस्वी का वेश धारण कर विशेष उदासीन भाव से राम 14 वर्ष पर्यंत वन में वास करें। ऐसे कोमल वचन सुन राजा के मन में ऐसा दुख हुआ जैसे चकवा चंद्रमा की किरणों की छूते ही व्याकुल होता है। गयो सहमि नहीं कछु कहियावा, जनु साचन बन झपट उलावा। विवरण भयो निपट नर पालू, दामिनी हनयु मनहु तरु तालू। राजा सहम गए, कुछ कह न सके। जैसे बाज के झपटने से वन में बटेर सहम जाता है, राजा का रंग बिल्कुल उड़ गया, मानो बिजली ने ताल के वृक्ष को मार दियो हो। माथे हाथे बधि मुदो लोचने, तनु धरि सोचि लागे जनु सोचने। मोर मनोरथ सुर तरु फूला, भरत करी निज पिहितेहु समूला। अबध उजारि कीन्ह कैकई, दीन हँसी अचल विपति के नहीं। हाथ माथे पर रखकर आंखें बंद करके राजा ऐसे सोचने लगे मानो सोच की देह धरकर सोच रहा हो। वे सोचने लगे, हाय मेरा मनोरथ रूपी कल्प वृक्ष फूल चुका था, परंतु अब फल लगते ही कैकई ने हथनी की तरह उसे जड़ समेत उखाड़ फेंका। कैकई ने अयोध्या उजाड़ दी, अचल विपत्ति की नींव जमा दी। कवने अवसर का भायु रामा, गयउ नारी विषवास सिया रामा। जोग सिद्धि फल समय जिमि रामा, जात ही अभिदा नास सिया रामा। कैसे अवसर पर क्या हो गया, स्त्री का विश्वास करके मैं वैसे ही मारा गया जैसे योग के सिद्ध रूपी फल के समय अभिधा योगी का नाश कर देती है। एहि विधि राउ मन ही मन झाँका, देखि कुभति कुमति मन माखा। भरतु की राउर पूत न होही, आनेहु मोल बेसाही की मोही। इस प्रकार राजा मन ही मन दुखी हुए। तब बुरी भांति से देखकर दुबुद्धि कैकई मन में क्रोध करके बोली, क्या भरत अपने पुत्र नहीं हैं? क्या आप मूल्य देकर मुझे खरीद लाए हैं? जो सुनि सरु अस लाग तुम्हारे, काहे न बोलऊ बचनु सम्हारे। देह उतरु अनुकरहु की नाही, सत्य संध तुम रघुकुल माही। जो मेरा वचन सुनते ही आपके बाण सा लगा हो तो आप सोच विचार कर क्यों नहीं बोले? उत्तर दीजिए। और हाँ, या न कीजिए, आप रघुवंश में सत्य
क्या बाले हैं। देन कहू अब जनि वरु देहु, तजहु सत्य जग अप जसु लेहु। सत्य सराहि कहु वरु देना, जानेहु लेहि मागी छवेना। आपने वरदान देने को कहा था, अब भले ही मत दीजिए। सत्य को त्याग कर जगत में आप यश लीजिए। सत्य की बड़ाई करके वर देने को कहा था, समझा था कि यह चवेना ही मांग लेगी, चने चवेना ही मांग लेगी। सिबि दधीचि बलि जो कछु भाषा, तनु धनु लाजेऊ बचन पनु राखा। अति कटु बचन कहे ती के कही, मानहु लोन जरे पर देही। राजा शिव दधीची और बलि ने जो कुछ कहा, शरीर को और धन को त्याग कर भी अपने वचन को पूरा किया। केकई बहुत ही कटुए वचन कहती है, मानो जले पर नमक छिड़क रही हो। धर्म धुरंधर धीर धरि रामा, नयन उधारे राय सिया रामा। सिर धुनि लीने सास शशि रामा, मारे सि मोहि कोठाय सिया रामा। धर्म धुरंधर दशरथ जी ने धीरज धरकर नेत्र खोले और सिर धुन कर लंबी सांस लेकर बोले कि इससे मुझको कठोर मारा। आगे देखी जरत रिस भारी, मनहु रोष तर भारी अगारी। मुठी कुबद्धि धार निठुराई, धरी कुबरी सान बनाए। प्रचंड क्रोध से जलती हुई केकई इस प्रकार दिखाई पड़ी, मानो क्रोध रूपी तलवार नंगी खड़ी हो। कुमति उस तलवार की मूठ है, निठुरता धार है जिससे कुबड़ी रूपी सान पर तेज किया गया हो। लखी मही पे कराल कठोरा, सत्य की जीवन ले मोरा। बोले रहो कठिन करी छाती, बाणी सभी नए तासु सुहाती। राजा ने उसे भयंकर और कठोर देखकर सोचा कि क्या यह सचमुच ही मेरा जीवन लेगी। राजा अपनी छाती कड़ी करके नम्रता से केकई को प्रिय लगने वाली वाणी बोले। प्रिया बचन कस कह से सुभाती, भीर प्रीति प्रीति कर हाथी। मोरे भरतु राम दोई आँखी, सत्य कहु करि सकरु न साखी। हे प्रिय, हे भीरु, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके बुरी भांति से वचन क्यों कहती हो। मेरे तो भरत और राम दोनों नेत्र समान हैं। शिव जी को साक्षी करके मैं यह सत्य कहता हूँ। अब सी दे तुम्हें पठे भ्राता, यही बेगी सुनत दोई भ्राता। सो दिन सोधि सबु साँझ सजाई, देव भरत कहु राजु बड़ाई बजाई। कल सवेरे में अवश्य दूत भेजूंगा। सुनते ही दोनों भाई अवश्य जावेंगे। कल सवेरे में अवश्य दूत भेजूंगा। सुनते ही दोनों भाई अवश्य आ जावेंगे। फिर अच्छा दिन विचार कर सब सामान ठीक करके धूमधाम के साथ भरत को राजगद्दी दे दूंगा। लोभु ना राम ही रजु कर रामा, बहुत भरत पत प्रीति सिया रामा। मैं बड़ छोट विचार जिय रामा, करत रहे उन प्रीति सिया रामा। राम को राज का लालच नहीं है और भरत के ऊपर उनकी बड़ी प्रीति है। मैं ही बड़े छोटे का अपने जी में विचार करके रघुनीति का पालन कर रहा था। राम सपत सत कहेउ सुभाऊ, राम मातु कछु कहेउ न काऊ। मैं सब कीन तो ही बिन पूछे, ते ही तेर परेउ मनोरथ छूछे।
राम राम की 100 बार सौगंध खाकर मैं स्वभाव से कहता हूँ कि राम की माता ने मुझसे कभी कुछ भी नहीं कहा। मैंने ही सब काम तुमसे बिना पूछे किए, इसी से मनोरथ निष्फल हो गए। ऋष पर हरू अब मंगल साजू, कछु दिन गए भरत जुबराजू। एक ही बात मोहि दुख लागा, बर दूसरे असमंजस मांगा। अब ऋष को त्याग कर मंगल साज सजाओ। कुछ दिन बाद भरत युवराज हो जाएंगे। तुम्हारी एक ही बात से मुझे दुख हुआ कि तुमने दूसरा वर बड़ी दुविधा वाला मांगा है। आज हृदय जरत तहि आचा, ऋष परिहास कि सचेहु साचा। कहु तजि रोसु राम अपराधो, सब कोहि कहेउ राम सुठि साधु। अभी तक उसकी आँच से मेरा हृदय जल रहा है। क्या वह रिस में, हंसी में अथवा सचमुच ही सत्य है? क्रोध को छोड़कर राम का अपराध तो बताओ। राम को तो सब लोग कहते हैं कि बहुत ही सीधे हैं। तोहुर सराहसि करसि सनेहु, अब सुनि मोहि भयउ सन देहु। जासु स्वभाव आरहि अनुकूला, सो किमि करहि मातु प्रतिकूला। तुम भी राम की बड़ाई करती और स्नेह करती रही हो, परंतु अब यह सुनकर मुझे संदेह हो गया है कि जिसका स्वभाव शत्रु के भी अनुकूल हो, वह माता के विरुद्ध कोई काम कैसे कर सकता है। प्रिया हास ऋष परिहरहि रामा, मागुआ बिचारी बेबे कुसिया रामा। जय देखो अब नयन भरि रामा, भरत राज अभिषेक सिया रामा। हे प्यारी, हंसी और रिस को दूर करो और ज्ञान से विचार कर मांगो, जिससे मैं अब भरत का राजतिलक नेत्र भर कर देखूं। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। महावीर बिन बहु हनुमाना, राम जास जस आप बखाना। जिय मीन बरुबारी, जिय मीन बरुबारी विहीना, अमन बिनु फानी कीजिए दुख दीना। कहु स्वभाव न छलु मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। मछली चाहे पानी के बिना जीती रहे, वाणी के बिना सांप भले ही दीन दुखी होकर जीता रहे, परंतु मैं स्वभाव से ही निष्कपट होकर कहता हूँ कि मेरा जीवन राम के बिना नहीं है। समुझ देखु जिय प्रिया प्रवीणा, जीवनु राम दरस आधीना। सुनि मृदु बचन कुमति अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परही। हे चतुर प्रिय, अपने जी में समझ देखो, मेरा जीवन श्री राम के दर्शन के अधीन है। राजा के कोमल वचन सुनकर दुबुद्धि के कई जल उठी, मानो आग में घी की आहुति पड़ रही हो। कहे करहु किन कोटि उपाया, इहा न लागहि राउर माया। देहु न लेहु अजसु करि नाही, मोहि न बहुत प्रपंच सुहाही। के कई कहने लगी, आप करोड़ उपाय करो क्यों न करें, परंतु यहाँ आपकी माया न चलेगी। या तो मेरा मांगा वरदान दीजिए अथवा नाही करके अपयस लीजिए। मुझे बहुत प्रपंच नहीं सुहाते। राम साधु तुम साधु सयाने, राम मातु भली सब पहचाने। जस कौशल्या मोर भले लाका, तस फल उहै देव करि साका। रामचंद्र जी साधु हैं, आप भी सीधे और चतुर हैं, और राम की माता भी भली है। मैंने सबको पहचान लिया है। कौशल्या ने जैसा तेरा भला चाहा, उसी प्रकार मैं भी उन्हें फल दूंगा जो याद रहेगा। इस प्रकार मैं यहाँ विश्राम लेती हूँ और विसर्जन पढ़ती हूँ यहाँ पर।
पवन सुत विनती मोरी लागी रहे राम चरण डोरी। जय जय राजा राम की जय, लक्ष्मण बलवान जय, कपि सुग्रीव की जय, अंगद हनुमान जय, जय काकुसुंड की जय, गुरु महेश जय, गुरु मुनि भारद्वाज की जय, तुलसी अवधेश वेनी सी पावन परम देनी सी फलचार, सुरन सेनी हरि कथा नरक निवारण हार, कहु दंडवत प्रभु मैं तुम्हें कहूँ, कहूँ कर जोरी, बार बार रघुनाय कही सुरति करहूँ मोरी, एक घड़ी आधी घड़ी आई मैं पुनिया, तुलसी संग साध की हरि कोटि अपराध, प्रणत पाल रघुनायक करुणा सिंधु खरारी, गए शरण प्रभु राखिए तब अपराध विसारी, कथा विसर्जन होते सुनो वीर हनुमान, राम लक्ष्मण जानकी सदा करहु कल्याण, रामायण वैकुंठ गई सुर गए निज निज धाम, रामचंद्र के पद कमल बंदी रहे हनुमान, बोलो श्यावल रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय, रमापति रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो गोस्वामी तुलसीदास की जय। जय श्री राम।